क्या आप जानते हैं कि कुछ कारें छींकती भी हैं? आपने इसे फास्ट एंड फ्यूरियस में देखा होगा। इसे कहते हैं नाइट्रस पर्जिंग। लेकिन इसका असली मकसद क्या है? जब आप वेट नाइट्रस सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें लिक्विड नाइट्रस और फ्यूल का डायरेक्ट इंजेक्शन होता है। लेकिन जैसे ही नाइट्रस गर्म होता है, ये गैस में बदल जाता है। ये गैस फ्यूल इंजेक्टर तक जाने वाली लाइन में फंस जाती है, जिससे इंजन स्लो पड़ सकता है। इसीलिए ड्राइवर नाइट्रस गैस को पर्ज करते हैं ताकि फ्रेश लिक्विड नाइट्रस तैयार रहे। और अगर ड्राई सिस्टम हो तो बस इसे रेस में अपने अपोनेंट को डराने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।